So guys, welcome to another video. So in this video we will gonna talk about how you can replace your older hard drive to a new SSD hard drive. So as you can already watch my previous videos, there are unboxing video of SSD hard drive, and so in this video I'll gonna show you how you can replace older hard drive. So I have my older laptop, Lenovo IdeaPad 300. So this is Lenovo IdeaPad 300 laptop. So without any further ado, so let's jump into the video and let's see how we can change it. So guys, so सबसे पहले हम अपने लैपटॉप को खोल लेंगे। लैपटॉप को खोलने के बाद आप सबसे पहले जो है हार्ड ड्राइव का जो है आपकी ये पुरानी जो आपकी हार्ड ड्राइव है उसके आप स्क्रू उसको यहाँ से खोलेंगे। ये आपकी पुरानी हार्ड ड्राइव जो है, अपनी पुरानी हार्ड ड्राइव को आप निकाल लेंगे। उसके बाद ये हमारे पास एक एक्सटर्नल, मेरे पास जो है 2 1 TB की हार्ड ड्राइव लगी हुई थी, तो जो कि मैं जो है पुरानी नॉर्मल हमारी जो हार्ड ड्राइव है उसको रिमूव करके मैं SSD लगाने वाला हूँ। तो जो कि SSD की जो है हमने अनबॉक्सिंग कर ली है। तो अब चलते हैं कि अब हम इसको SSD को फिक्स करके देखते हैं। SSD को फिक्स करते हैं। अब हम अपनी SSD को यहाँ से लगाने वाले हैं। वो हमने पुरानी हार्ड ड्राइव हमने निकाल ली है, तो हमने सिंपली जो है हमारे पास SSD जो हमारे पास आई है वो हमने उसको जो है सिंपली हमने उसको इंसर्ट करना है। सिंपली उस SSD को हमने सिंपल बस यहाँ से SSD को फिक्स करना है। उसके बाद हमने ये जो स्क्रू हैं ये स्क्रू टाइट कर देने हैं हमने। ये हमारे पास जो स्क्रू अवेलेबल हैं हम इसमें से सिंपली हम इस तरीके से जो है इसके सारे सिंपली हम इसको स्क्रू टाइट कर देंगे इसके। और सिंपली इसमें सारा करने के बाद जो है सिंपली जैसे हमने प्लग एंड प्ले करना है, हमने पुरानी हार्ड ड्राइव को निकाला और हमने सिंपली जो है और